खास करके मतलब आंटीज जो है डर जाती, पता नहीं चलता है कि कहाँ से आ रहा है, क्या आ रहा है, वो भी पता नहीं चलता है। रिएक्शंस नाइस यार। ओ नाइस। अरे क्या हो गया अंकल, पता ही नहीं चला क्या आ रहा है। Reactions, smiling, Gobi. Reactions मुड़ के बच्चा पूरा लीन हो रहा है बस स्कूटी पे वो। बच्चा आगे रिएक्शंस और भी बाजू में हो गया भाई वो। मेन प्रॉब्लम क्या है साउंड का कि ना ऐसा घूमता है ना साउंड की, पता नहीं चलता कि कौन सी दिशा से आएगा मतलब गाड़ी। तो वो लोगों का गलती नहीं है, वो हम बाइकर को समझना चाहिए क्योंकि वो ऐसा हो सकते हैं, क्योंकि सामने वाला डर जाएगा ना भाई ऑब्वियसली। तो ये गलती बाइकर का भी होता है। खास करके मतलब आंटीज जो है डर जाती, पता नहीं चलता है कि कहाँ से आ रहा है, क्या आ रहा है, वो भी पता नहीं चलता है।
और रिएक्शंस। रिएक्शंस रिएक्शंस नाइस यार। आंटी ने स्पीड बढ़ा दिया। वो लड़की का रिएक्शन नाइस यार। दोनों लड़कियों ने हेलमेट पहना था, बहुत अच्छी बात है। पीछे वाली ने भी। बाप रे बाप, क्या डरा है भाई वो बच्चा पतंग लेके। अरे क्या हो गया अंकल? पता ही नहीं चला क्या हो रहा है। मजा आ रहा है।